अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गला और खांसी का इलाज, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग और पावरफुल नुस्खा है। इसके इस्तेमाल से आप फ़ौरन ठीक हो जाएंगे। अक्सर औक़ात खाने पीने में ज़रा सी गफलत से गले के मुख्तलिफ अमराज पैदा हो जाते हैं, जो कि बहुत तकलीफ दे होती हैं, जैसे कि आवाज़ का बैठ जाना, गले में खराश, गले का दर्द करना, खांसी, रेशा, बलगम वगैरह। इसके लिए शहद बहुत मुफीद है। जब आपका गला ख़राब हो तो सुबह शाम दोपहर 3 चम्मच शहद के खा लें, इससे गले को आराम मिलता है। 1 इंच अदरक का टुकड़ा लें और इसे चॉप कर लें, इसका रस निकाल लें, इसमें 1 चम्मच शहद डालकर मिलाकर खाएं, इससे भी गला फ़ौरन ठीक हो जाता है। ये सुबह शाम इस्तेमाल करें, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। शहद को गर्म पानी में डालकर पीने से भी गला फ़ौरन ठीक हो जाता है। 4 अदद लौंग लें, इन्हें फ्राई करें तवे पर, फिर इन्हें पीस लें। इसके अंदर 1 चम्मच शहद डालकर खाने से भी गला फ़ौरन ठीक हो जाता है। सुबह शाम गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करें, इससे भी गला ठीक हो जाता है। ठंडा पानी ना पिएं, नीम गर्म पानी इस्तेमाल करें। गरम चाय, कॉफ़ी का इस्तेमाल करें। ठंडी चीज़ें मत खाएं, गरम चीज़ें खाएं। कोशिश करें कि फ़िश खाएं, चिकन खाएं, इससे ये भी गले को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाती है। ग्रीन टी का इस्तेमाल करें। ग्रीन टी गले के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसे पीने से गला ठीक हो जाता है, बैठी हुई आवाज़ भी ठीक हो जाती है और गले में जो दर्द हो रहा होता है वो भी ठीक हो जाता है। ग्रीन टी के बहुत से फ़ायदे हैं और गले के लिए ये बहुत बेस्ट है। शहद में गर्म पानी मिलाकर पीने से भी गला ठीक हो जाता है। गला शदीद ख़राब हो तो प्याज का पानी निकाल कर 1 चम्मच पिए, इसके गोदे से भी गला ठीक हो जाता है। आवाज़ बैठ जाने की सूरत में संदल की लकड़ी के गुर्दे को सौंफ की शक्ल में पीस लें और इसमें थोड़ा सा काला शहद मिलाकर दिन में 5 या 6 मरतबा चाट लें। इंशाल्लाह बैठी आवाज़ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। प्याज का पानी पीने से भी गला ठीक हो जाता है। 7 दाने काली मिर्चों के खाने से भी गला ठीक हो जाता है। अगर गले ख़राब के साथ साथ आपको खुश्क खांसी भी है तो खुश्क खांसी के लिए सुबह शाम 1 चम्मच शहद में 7 दाने काली मिर्चें पीस कर मिलाएं, इन्हें खाएं, इंशाल्लाह ताला फ़ौरन सुकून मिलेगा। अगर किसी की खांसी ना रुक रही हो तो 2 अदद सेब के छिलकों को 2 कप पानी में इतना पकाएं कि पानी आधा कप रह जाए, इसमें शहद मिक्स करके पिएँ। 2-3 दिन ये नुस्खा जारी रखें, इंशाल्लाह ताला खांसी फ़ौरन ठीक हो जाएगी। गाजरों के निचोड़े हुए पानी में मिश्री मिलाकर पकाएं और चटनी बना लें, इसमें काली मिर्च डाल लें। ये बलगम के लिए बहुत अच्छी है, खांसी और बलगम ठीक हो जाती है। पिसी हुई मेथी और थोड़ा सा काला नमक लें, इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं, इसको चाट लें। ये अमल कुछ दिनों तक करने से आपके अंदर का रेशा बाहर निकल आएगा और आपकी खांसी भी साथ में ठीक हो जाएगी। अगर आप खांसी से तंग हैं तो इसके लिए कोई खांसी का शरबत खरीदने की ज़रूरत नहीं है, बस सुबह शाम दोपहर 3 खाने के चम्मच शहद नीम गर्म पानी में डालकर पिएं। ये सोने से पहले पी लें, सुबह उठ के पी लें नहा मुँह, और दोपहर को खाने के बाद पी लें। यह आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। गला भी ठीक हो जाता है, खांसी, रेशा, नज़ला, ज़ुकाम सब ठीक हो जाएगा। वो 1 पाव मिट्टी के बर्तन में जलाएं, इसी बर्तन में हल्दी भी ब्राउन कर लें, दोनों मिलाकर पाउडर बना लें। आधा चम्मच बड़ों के लिए और 1/4 चम्मच बच्चों के लिए सुबह शाम दूध या शहद के साथ लें, इससे बलगम वाली खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। खुश्क खांसी के लिए रोज़ाना रात को 10 या 12 बादाम ले लें, इसको पोटली में बांधकर गर्म पानी की भाप में 10 मिनट दम दे दें। अच्छी तरह दम हो जाए तो इसका छिलका उतार लें, दोबारा गर्म पानी की भाप में लटका कर गर्म कर लें, फिर गरम गरम बादाम खाएं। 1 हफ्ता खाएं, आराम आ जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अगर आप ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।